तो आज दोस्तों बजाज चेतक का मिनी ब्लॉक डे 2 आज आप देख सकते हो अपने पास इसका फाइनली व्हील का काम चल रहा है। आगे के फ्रंट व्हील का काम चल रहा है और अपन ने कल ये आपको मैंने बताया था कि आगे वाली ये नटें खोलनी है और फिर अपने को ड्रम प्लेट कैसे बाहर निकालनी है। दोस्तों अपन जैसे ही ये दो स्क्रू खोलेंगे उसके बाद इसको बाहर खींचेंगे तो ये अपनी ड्रम प्लेट निकल जाएगी और अपन आसानी से इसके आगे की ब्रेक शू डाल सकते हैं दोस्तों। तो आज के मिनी ब्लॉग में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके दोस्तों।